अरे यार, कभी कभी ऐसे ही हिचकी आने लगती है और हम सोचते हैं ये क्यों होता है। आज मैं आपको बताऊंगी हिकअप का रीज़न। बेसिकली हिकअप तब होते हैं जब हमारी डायफ्राम, जो हमारी ब्रीदिंग मसल्स हैं, अचानक कॉन्ट्रैक्ट कर जाती हैं। ये छोटी सी स्पैज़म हमारे वोकल कॉर्ड से पास होते हुए हिक साउंड बनाती है। ज़्यादा खाना, कोल्ड ड्रिंक्स या बहुत तेज़ खांसी भी हिकअप का रीज़न बन सकती है और कभी कभी स्ट्रेस या एक्साइटमेंट भी ट्रिगर कर सकता है। तो नेक्स्ट टाइम हिकअप आए समझ जाओ ये सिर्फ आपकी डायफ्राम की छोटी सी मस्ती है। कमेंट करके बताओ आपको सबसे अजीब हिकअप कब आया था।